बस्मिल्मा रही कानस्तैन असल दोस्तों मैं वेलकम करता हूँ अपने चैनल के नए ब्लॉग में दोस्तों यहाँ पर सेकंड टाइम है मैं आया हूँ इंडोनेशिया बाली में यहाँ पर एक वाटर फॉल है तिंगा लागा लास्ट टाइम भी आया था मैंने भी बनाया था चाहे तो कॉर्नर पर उसका लिंक आ रहा है वो देख सकते हैं लेकिन आप गूगल में सर्च करेंगे आ, इसका जो नाम है वो कॉर्नर पर मैं मैंशन कर दूंगा वो आप गूगल पर सर्च करेंगे यहाँ पर पहुँच जाएंगे यहाँ पर आते ही आपको एंट्री फीस का सामना करना पड़ेगा एंट्री फ़ीस कितनी है ये दिखा देता हूँ मैं आपको जैसा कि ये देख रहे हैं तीस हज़ार तीस हज़ार इंडोनेशनल रुपीज़ कितने बनते हैं कॉर्नर पर मैं मैंशन कर दूँगा बाकी नीचे चलते हैं मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर आएँगे एक काउंटर आपको मिलेगा यहाँ से आपने टिकट चेक कराएँगे और इंटर होंगे देखें जी आते ही अच्छी अच्छी शॉप्स यहाँ पर आपको मिल जाएंगी और यहाँ पर चाहें तो अपनी खरीदारी कर सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं कुछ लोग यहाँ पर खरीदारी करते हुए शर्ट्स वगैरह अच्छी मिल जाती हैं यहाँ पर तो बस तो आते ही सुबह से मैंने कुछ नहीं खाया था यहाँ पर देखा व्यू भी अच्छा है और इनके पास खाने के लिए कुछ सामान पड़ा हुआ है तो मैं सोचा कि क्यों ना यहाँ पे बैठ के कुछ खाया जाए और यहाँ पर व्यू का कुछ मज़ा लिया जाए दोस्तों ये है वाटरफॉल का इस्टर्निंग व्यू को दिखा रहा हूँ कितना खूबसूरत है यहाँ पर मैं बैठा हूँ यहाँ पर ये एक कॉफी शॉप है यहाँ से मैं आपको एक व्यू दिखा देता हूँ लोग नहा रहे हैं इंजॉय करते हुए बहरहाल हम भी नीचे जाएंगे कुछ मैं नीचे का आपको आ, कुछ व्यू दिखाऊंगा देखिए कितना ज़बरदस्त वाटरफॉल है और लोग कैसे देखें इंजॉय कर रहे हैं अगर आप इंडोनेशिया बाली, इस्पेशली उबुद में आते हैं तो इस वाटरफॉल को अपने बकेट में डालें और मेरा ख्याल है यहाँ पर आपको विजिट करना चाहिए यहाँ पर ऊपर जो है ये ग्लास ब्रिज भी आपको मिल जाती है आप चाहें तो इस ग्लास ब्रिज पे भी आप जाकर इंजॉय कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर सिंगल नंगा वाटरफॉल पर आते हैं यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बताता चलूँ यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पर आपको तीन जगह मिलेंगी जहाँ पर आप नहा सकते हैं स्विमिंग कर सकते हैं यहाँ पर एक तो है इसका उमा एक डे क्लब है उसमें जाएंगे ढाई से तीन लाख आई का खाना खाएँगे तो आपको वो फ्री में नहाने देंगे पूल में वो भी एक अगर आपके पास बजट है तो वो भी एक अच्छा ऑप्शन है वहाँ पर जाकर आप नहा सकते हैं मेरी पहले वाली वीडियो देखेंगे तो उसमें पूल में हम गए थे पिछली दफ़ा लेकिन मेरा ख्याल है वहाँ में जाना फजूल है इससे बेहतर है कि आप अला सरूम में जाएँ और वहाँ पर जो टेक क्लब है उसमें जाएँ वो बेहतर है इस बजाय इसके और दूसरा जो ऑप्शन है फ्री में नहाने का वो यहाँ पर ये यह है कि यहाँ पर एक इन्होंने ट्रेडिशनल एक स्विमिंग पूल दिया हुआ है उसमें आकर आप फ्री में नहा सकते हैं लोग नहाते हैं यहाँ पर अभी भी नहा रहे हैं और तीसरा जो ऑप्शन है जहाँ पे ये वाटरफॉल है जहाँ पर पानी गिर रहा है उसके नीचे बहुत साफ पानी है बिल्कुल क्लियर वाटर है वहाँ पर जाकर आप नहा सकते हैं तो बहरहाल ये है कि मैं ये स्विमिंग पूल का जो फ्री में स्विमिंग पूल है इनका ट्रेडिशनल उसका मैं आपको थोड़ा व्यू दे, दे देता हूँ और उसको दिखा देता हूँ देखिए यहाँ से जैसे ही आप उतरेंगे यहाँ पर उतरते ही यहाँ पर ये स्विमिंग पूल आपको मिलेगा यहाँ पर ये देख सकते हैं लेडीज यहाँ पर नहा रही हैं यहाँ पर ये देख सकते हैं ये स्विमिंग पूल है ये फ्री में स्विमिंग पूल है यहाँ पर आकर आप नहा सकते हैं लोग यहाँ पर नहा रहे हैं इसके अलावा जो दूसरा जो तीसरा जो ऑप्शन है आप यहाँ पर आते हैं जहाँ पर ये वाटरफॉल है वहाँ पर भी लोग नहा रहे हैं चलते हैं मैं आपको वहाँ पर दिखाता हूँ कि वहाँ पर क्या सीन चल रहा है दोस्तों तीसरा जो नहाने का ऑप्शन है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर नहा रहे हैं बिल्कुल हम वाटरफॉल के बिल्कुल नीचे आ गए हैं एक यहाँ पर आप आ सकते हैं स्विमिंग पूल छोटा सा बना हुआ है यहाँ पर नहा सकते हैं उसके बाद इस पानी में जा सकते हैं साफ सुथरा पानी है और बिल्कुल क्लीन वाटर है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना क्लीन वाटर है देखें कैसे लोग जो है ना यहाँ पर इंजॉय कर रहे हैं आप भी यहाँ पर आकर फ्री में इंजॉय कर सकते हैं इसकी कोई चार्जेस नहीं है हाँ एंट्रेंस फीस जो है ना तीस हज़ार आई देने के बाद फ्री में स्विमिंग कर सकते हैं तो बहरहाल ये है माहौल इधर का थोड़ा सा मैं आपको क्लोज करके भी दिखा सकता हूँ ये है माहौल यहाँ का दोस्तों ऐसा तो माहौल होता है यहाँ पर आ, थोड़ा सा मैं क्लोज करके आपको दिखा रहा हूँ ये यह देखे यहाँ पर खड़े होकर अच्छी तस्वीर बना सकते हैं यहाँ पर ये यह देखें एंजॉय कर रहे हैं यहाँ पर ये यह लोग भी एंजॉय कर रहे हैं तो बहरहाल यहाँ पर बहुत ही मस्त माहौल होता है ये था सिंगल हंगा वाटरफॉल और यहाँ तक मैं आखिर तक आपको ले आया और यहाँ का माहौल दिखा दिया मैं आपको मुझे देख इजाज़त मिलते हैं फिर अगले किसी भी लाग में अल्लाह हाफिज़